بسم الله الرحمن الرحيم. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع دعاؤں میں سے ہے. دین و دنیا کی بھلائیاں سے مانگی گئی ہیں اور ان تمام چیزوں سے پناہ چاہی گئی ہے جو دنیا میں نقصان پہنچائیں یا دوسری جو دنیا ہے اصل ہے آخرت وہاں نقصان پہنچائیں. اللہ اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں عجز سے، بے بسی سے، سستی سے، بزدلی سے، بخل سے، بڑھاپے سے، ایسا بڑھاپا جو سکیا دے، اور عذاب قبر سے. یہ پوری دعا اوپر بھی آ چکی ہے، مزید اس میں یہ الفاظ ہیں کہ اے اللہ تو میرے نفس کو اس کا تقویٰ نصیب فرما، وہ اس کو پاک کر دے، یقیناً تو ہی اس کو سب سے بہتر پاک کرنے والا ہے. اب یہ جو نفس کا تقویٰ مانگا گیا ہے، یہ اس میں بڑی باریکیاں ہیں. انسان کو نفس ہی غلط راستے کی طرف لے جاتا ہے. ان النفس لأمارة بالسوء الا ما رحم ربی. یہ نفس برائیوں کا حکم دیتا ہے، برائیوں کی طرف لے جاتا ہے، سوائے اس پہ، سوائے اس کے جس پر اللہ کا کرم ہو جائے وہ محفوظ رہتا ہے. تو چونکہ نفس ہی انسان کو غلط سمت کی طرف لے جاتا ہے، اور شیطان جو بہکاتا ہے تو بہکاتے بہکاتے نفس اس قدر ملوث ہو جاتا ہے کبھی کبھی کہ اس میں بھی شیطان کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، نفس رنگ چکا ہوتا ہے تو برائیاں خود کرتا ہے، اس میں کسی کو شیطان کو بہکانے کی ضرورت بھی باقی نہیں رہتی. اسی لیے بھی فضائل میں بات آئی کہ شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد بھی لوگ گناہ کرتے ہیں. تو وجہ یہ ہے اس کی کہ نفس جب ملوث ہو جاتا ہے اور برائیوں میں رنگ جاتا ہے تو پھر شیطان کو بہکانے کی ضرورت نہیں ہوتی، نفس خود ہی اس راستے پر پڑ جاتا ہے. تو یہ جو برائیاں ہیں یہ عام طور پر نفس کے ذریعے سے وجود میں آتی ہیں، اور اس میں انسان شکار ہو جاتا ہے اور ایسی حد تک پہنچ جاتا ہے کہ اس کی اصلاح مشکل ہو جاتی ہے. اس لیے سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے نفس کو کنٹرول کرنے کی. اسی دعا یہ کی گئی کہ اے اللہ تو نفس کو اس کا تقویٰ نصیب فرما. تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تقویٰ لحاظ کرنے کو کہتے ہیں، تقویٰ ایک طرح سے ڈھال کو کہتے ہیں. نفس تو غلط راستے کی طرف لے جاتا ہے، لیکن اگر اللہ کا فضل ہو جائے اور ایک ڈھال مل جائے اور لحاظ پیدا ہو جائے انسان کے اندر، تو پھر آدمی کو نفس صحیح راستے کی طرف لے جائے گا. اور قرآن مجید کے اندر اس کے مراحل بیان کیے گئے ہیں. پہلے مرحلے پر نفس امارہ ہوتا ہے، دوسرے مرحلے پر نفس لوامہ ہوتا ہے، یعنی جب اللہ کی طرف سے فضل شامل حال ہو جاتا ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو برائیاں کرتا ہے ان برائیوں پر خیال پیدا ہونے لگتا ہے کہ نہیں، یہ تو اچھا کام ہم نے نہیں کیا، یہ تو ہم نے غلط کیا. یعنی نفس ہی پھر ان برے کاموں پر ملامت کرتا ہے، پہلے مرحلے پر برے کاموں کی طرف لاتا ہے. لیکن جب انسان اس کو کنٹرول کرتا ہے، اس کی تربیت کرتا ہے، اس کے لیے دعا بھی کرتا ہے، تو دوسرے مرحلے میں وہ نفس جو ہے وہ نفس سے لوامہ ہو جاتا ہے، یعنی پھر وہ ملامت کرتا ہے. برائی ہوتی ہے، سوچتا ہے نہیں غلط ہو گیا، پھر غلطی ہو جاتی ہے، پھر سوچتا ہے اور پھر توبہ کرتا ہے، پھر غلطی ہوتی ہے. یہ بھی مرحلہ چلتا ہے. پھر اس کے بعد جو تیسرا مرحلہ آتا ہے وہ نفس مطمئنہ کا ہے، اور نفس جب مطمئنہ ہو جاتا ہے
फिर उसको एक तरह का ठहराव नसीब होता है, फिर वो बुराइयों की तरफ नहीं जाता, फिर उसके अंदर एक कंट्रोल की सिफत पैदा हो जाती है, काबू कर लेता है वो अपने ऊपर। और काबू कर लेने का ये मतलब नहीं कि मासूम हो जाता है, गलती हो नहीं सकती, मतलब उसका ये है कि फिर वो आमतौर पर गलत चीज़ों की तरफ रुख नहीं करता, हिफाजत हो जाती है और उसको एक इत्मीनान नसीब हो जाता है कि ये सही रास्ता है, हमें गलत रास्ते की तरफ नहीं जाना। ये मरहला है नफ्स मुतमईना का। और उसके बाद चौथा जो मरहला है वह नफ्स राज़िया मर्ज़िया का है, वो तो अल्लाह उससे राज़ी, वो अल्लाह से राज़ी, और यहाँ दुनिया से जाते हुए उस मकाम पर पहुँच कर फिर वो जन्नत में दाखिल हो जाता है। फ़तुली फ़ी इबादी वतुली जन्नत, कुरान मजीद उसका दिखता है। तो ये नफ्स जो है ये इन मराहिल से इंसान को गुजारता है, और हर इंसान के साथ उसका नफ्स है। ऐसा नहीं है कि कोई नफ्स से खाली हो, और आदमी जो अपने अंदर नफ्स होता है उसका, तो वो ज़ाहिर है पहले मरहले में उसको गलत चीज़ों की तरफ ले जाता है, और जो गलत चीज़ों की तरफ ले जाता है वो हर एक को एक रास्ते से नहीं ले जाता, सबके लिए उसने अपने अपने तरीक़े रखे हैं। इसलिए शैतान उसके साथ लगा हुआ है, शैतान अपना काम कर रहा है। तो जैसा आदमी होता है उसके अतबार से उसको गलत रास्ते की तरफ ले जाता है। ज़ाहिर है एक बड़ा कोई आलिम है, मुत्तकी है, तो उससे चोरी तो करवाएगा, या उससे जाके कोई बहुत ऐसा बड़ा गलत काम तो नहीं करवाएगा कि उसके नतीजे में उसकी ज़िल्लत हो और उस पर इंसान राज़ी भी नहीं होगा कि हम ये काम करें, हमसे नहीं हो सकता। अब वो उसको दूसरे चक्करों में फंसाता है, उसको अजुब के चक्करों में फंसाता है, उसके अंदर बड़ाई का एहसास पैदा करता है, और उसका नतीजा ये होता है कि आहिस्ता आहिस्ता गलत रास्ते की तरफ पड़ जाता है। बहुत अच्छे अच्छे काम करने वाले और बड़ा इल्म रखने वाले, बाद में तो बड़ी इबादत करने वाले, तो सब इसका शिकार होते हैं। उसका नतीजा ये होता है कि आदमी नफ्स के फंदों में पढ़कर गलत रास्ते की तरफ पड़ जाता है। यानी जो उसका इल्म है या उसकी इबादत है, उसको जो उसका जो नफ़ा उसको होना चाहिए, वो नफ़ा उससे फिर उसको नहीं होता, उसका उसकी जो बुराइयाँ हैं वो बुराइयाँ उसके अंदर आ जाती हैं। इसीलिए एक बात कही जाती है कि पहला मरहला तज़किया नफ्स का है। अगर तज़किया नफ्स का नहीं हुआ और आदमी काम पर लग गया, नतीजा उसका ये होता है कहीं ना कहीं शैतान अपना ऐसा डंक मारता है कि उसका रास्ता खोटा हो जाता है। और उसके हम अक्सर मिसाल अर्ज़ किया करते हैं कि देखिए कुरान मजीद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेअसत की दुआ की, नबी के मबूस होने की दुआ की, रब्बना वबअथ फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयातिही वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल्हिकमा वयुज़क्कीहिम। तीन बातें उन्होंने फरमाई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह एक रसूल भेज दे जो तिलावत आयात भी करे, तालीम किताब व हिकमत भी करे, और तज़किया नफ्स भी करे। अब गौर कीजिए कि हज़रत इब्राहीम ने दुआ की तो पहले नंबर पर तिलावत आयात को रखा, दूसरे नंबर पर तालीम किताब व हिकमत को रखा, और तीसरे नंबर पर तज़किया नफ्स को रखा। लेकिन अल्लाह ने दुआ कबूल फरमाई तो फिर क्या कहा, वबअथ फ़ीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब व हिकमा। अल्लाह ने भेजा, लेकिन तरतीब फिर क्या कायम फरमा दी, पहला तज़किरा किया तिलावत आयात का, दूसरा फिर तज़किरा किया तज़किया नुफूस का, और तीसरे महरे में तज़किरा किया तालीम किताब हिकमत का। तो मालूम ये हुआ कि अब यहाँ जो अल्लाह तबारक व तआला ने तरतीब मुतय्यन फरमाई उसमें तज़किया नफ्स को मुकद्दम कर दिया। इसलिए मुकद्दम किया कि अगर तज़किया नफ्स नहीं है और उसके बाद आदमी इल्म हासिल कर रहा है और दूसरे कामों में लग रहा है, तो अब होगा ये कि उसका जो गंदा बर्तन है, उस गंदे बर्तन में जो दूध आएगा वो इल्म है या और इस तरह की चीज़, वो ख़राब हो जाएगा, दूध फट जाएगा। आप देखिए दूध अगर ऐसे बर्तन में आप लीजिए, सबको तजुर्बा होगा, गंदा बर्तन है तो दूध फट जाता है। दूध की शर्त है कि बर्तन साफ़ होना चाहिए। इसी तरह ये जो इल्म है, दीन का इल्म ख़ास तौर पर, इसकी शर्त है कि बर्तन साफ़ होना चाहिए, दिल साफ़ होना चाहिए। तो गोया पहला मरहला तिलावत आयात के बाद, तिलावत किताब के बाद, वो तो बिल्कुल पहला मरहला है। अलिफ बाता साहब सिखाते हैं, ये भी तिलावत किताब का गोया के मरहला है। उसके बाद कुरान मजीद सिखाते हैं बच्चे को। जब वो शऊर की मंजिल को आ गया, बड़ा होने लगा, अब उसको पहले आप आदाब सिखाइए, अखलाक सिखाइए, उसका तज़किया हो, वो पाक हो जाए। अब उसके बाद इल्म आया तो वह इल्म जो है वो नाफ़ बनेगा, वो इल्म सॉलिड रहेगा, खालिस रहेगा, वो गंदा नहीं होगा। तो ये जो तरतीब अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई वो इसीलिए ताकि निज़ाम दुरुस्त रहे। अब मसला वही है कि नफ्स इंसान के साथ है,
अगर उसको कंट्रोल नहीं किया गया तो आदमी को न जाने कहाँ से कहाँ ले जाए, इल्म उसको कहाँ ले जाए, इबादत उसको कहाँ ले जाए, शैतान कहाँ मारा गया। बड़ा इबादत गुजार था, फरिश्तों के साथ रहता था, फरिश्तों के साथ रहता था और उसको होया फरिश्तों का सरदार समझा जा रहा था और यानी कोई वक्त खाली नहीं था, हर वक्त इबादत में लगा रहता था। लेकिन जब अल्लाह ने कहा कि ये पुतला खाकी है सजदा करो, वो कहने लगा कि अल्लाह मैं इसको सजदा करूँ, खलक तनी मिन नारी व खलक तहु मिन तीन, मुझे तो आपने आग से बनाया, आग तो ऊपर जाती, व खलक तहु मिन तीन, इनको मट्टी से बनाया, मट्टी तो नीचे की चीज़ है, इतने मामूली आदमी को मैं सजदा करूँ। बस इससे उसके गुरूर ने उसको तबाह किया, उसके गुरूर सारी इबादतें सब ख़त्म हो गई। असल क्या था, लोग यही धोखा खाते हैं, असल क्या है, असल बंदगी है, असल इबादत नहीं है, असल बंदगी है, जो अल्लाह कहे वो करना है, उसके हुक्म के मुताबिक चलना है, ये नहीं कि नमाज़ें खूब पढ़नी है, रोज़े खूब रखने हैं, फला काम खूब करना है, ये सब कुछ नहीं है, अल्लाह जिससे राज़ी है वो करना है। नमाज का वक्त है तो नमाज़ पढ़नी, कह दिया गया तीन वक्त हैं, उस वक्त नमाज नहीं पढ़ी जा सकती, तुलू आफ्ताब के वक्त नमाज मत पढ़ो, बड़ा जी चाह रहा है नमाज़ पढ़ने का, इशाक से पहले से बैठे हुए हैं, अब जल्दी से नमाज़ पढ़ लें। अब अगर नमाज़ पढ़ ली तो नमाज़ का पढ़ना गुनाह है उस वक्त, और ये जो इस्तिवा का वक्त हुआ या गुरूब का आयन गुरूब का वक्त हुआ, उस वक्त नमाज का पढ़ना गुनाह है, इतनी बड़ी इबादत नमाज, लेकिन अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ हो जाए। हुक्म है कि इन अवकात में नमाज ना पढ़ी जाए, ऐसी देखिए रोज़ा रख रहे हैं, बड़ा मज़ा आ रहा है, पूरा रमज़ान रोज़ा रखा, अब आदत हो गई और लुत्फ आने लगा, इफ्तार का मज़ा भी अपनी जगह, अब जब ईद का दिन आया जीता है चलो एक दिन और रोज़ा रख लें, फिर रोज़े से बड़ी क्या इबादत, अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ रहे हैं। अब अगर उस दिन रोज़ा रख लिया तो ये नाफरमानी, ये इबादत नहीं है, ये बंदगी नहीं है। बंदगी क्या है, बंदगी ये है कि आदमी अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक अमल करे। हज के मौके पर उससे बड़ा कौन सा मौका है, आप वहाँ पहुँचे अराफात में और खूब दुआएँ कर रहे हैं, खूब दुआएँ कर रहे हैं और एक कैफियत तारी है, मगरिब का वक्त आने लगा, अब आपका जी चाह है कि इससे बेहतर कौन सा वक्त है, अराफात का मैदान, इसी मुबारक जगह, अब मगरिब पढ़ लो उसके बाद चलेंगे। अब अगर आपने मगरिब पढ़ ली तो अल्लाह के हुक्म से सरताबी की, ये असल ये फ़र्क है इबादत और बंदगी में। आप अरबी की जो इबादत का लफ्ज़ है उसके माने बंदगी कर लें, जो आप बंदगी के माने समझते हैं तब तो बात ठीक हो जाएगी, लेकिन वह इबादत का मतलब अगर आप ज़ाहरी शक्लें लेते हैं तो याद रखिए कि इबादत की वो ज़ाहरी शक्लें मतलूब नहीं हैं, अल्लाह की बंदगी मतलूब है, अल्लाह की ग़ुलामी मतलूब है, जो कहे वो करना है। कितना अच्छा लग रहा है फ़ला काम, नहीं, अल्लाह का हुक्म नहीं, नहीं करना है। तो असल बात यह है समझने की, और नफ्स इंसान को यहीं से मारता है कि वो बड़े लोगों को यहाँ यहाँ से शिकार करता है, तुम बड़े आलिम हो, तुम ज़्यादा समझते हो, तुमसे ज़्यादा कौन समझेगा, तुम्हारी राय आखिरी है, और कोई इबादत गुजार है तो तड़ी पड़ाता है कि तुमने तो कितनी इबादत कर डाली, तुमसे बड़ा कौन इबादत गुजार है, और तुम तो बहुत बहुत बुलंद मकाम आदमी हो। तो यहाँ से इंसान को शैतान और बल्कि कहा यह जाए कि उसका नफ्स शिकार करता है, उसको गलत रास्ते की तरफ ले जाता है। तो ये ऐसा नहीं है कि एक ही रास्ते से नफ्स शिकार करे, हर एक के लिए अलग अलग रास्ते हैं। एक मामूली आदमी है उससे जेब भी कतरवाएगा, उससे तो सारे काम करा देगा, शराब भी पिला देगा उसको, लेकिन एक बड़ा आदमी है, आलिम है या बड़ा मुत्तकी परहेजगार नज़र आ रहा है, अभी शिकार तो उसको भी करना है ना, तो उसको शिकार वो करेगा तो इस रास्ते से नहीं करेगा जाके शराब पिलाए, उसको शिकार करेगा उजुब के रास्ते से, तकब्बुर के रास्ते से और दूसरी बुराइयों के रास्ते से जो उसके मुनासिब हाल होंगी, जिनको वो इख्तियार कर लेगा। और कभी कभी यहाँ तक होता है कि उन बुराइयों का आदमी बुरा ही नहीं समझता। इसलिए आपने दुआ सिखाई, ए अल्लाह तो नफ्स को उसका तकवा नसीब फरमा, और ए अल्लाह तो उसको पाक साफ़ कर दे, और तू ही सबसे ज़्यादा बेहतर उसको साफ़ कर सकता है। ज़ाहिर है अल्लाह का हुक्म होगा सारा काम आसान हो जाए, लेकिन अल्लाह का हुक्म ये है कि आदमी उसके लिए मेहनत करे, आदमी उसके लिए थोड़ी सी मेहनत करे, दुआ भी करे और दुआ के साथ दवा भी करे। ये मतलब नहीं है इसका कि सारे गलत काम करता रहे और रात को बैठ के दुआ कर ले, दुआ करे। यकीनन दुआओं से तो हदीस में आ चुका, पहले गुजर चुका कि तकदीर में तब्दीली हो जाती, तकदीर मुअल्लक बदल जाती, दुआ ज़रूर करे लेकिन उसके साथ दवा भी तो करे। तज़किया चाहता है तो तज़किया उसको नुस्खा अपना करना चाहिए, करवाना चाहिए, खुद नहीं कर सकता आदमी इलाज। आदमी कोई बीमार है अपना इलाज करना चाहे, आप देखिए डॉक्टर बीमार होता है अपना इलाज नहीं करता, वो दूसरे डॉक्टर के पास जाता है, और जो हकीम होता है बड़ा नब्बाज किस्म का, वो बीमार होता है तो वो अपनी नब्ज़ देख कर इलाज नहीं करता, वो दूसरे हकीम या डॉक्टर के पास जाता है। इसी तरह यहाँ ये सूरत हाल है कि अगर हमारे अंदर बीमारियाँ हैं, हमारे अंदर अमराज हैं,
और वो अमराज जिनको हम मरज नहीं समझते, ऐसी छुपी चीज़ें हैं जिनका हमें अंदाज़ा नहीं होता, उसका कैसे इलाज होगा? उसके लिए हमें हुकमा के पास जाना पड़ेगा, जो इसके माहिरीन हैं उनके पास जाना पड़ेगा। तो उनके पास हमें पता चलेगा कि कहाँ कहाँ वो दसीसा कारियाँ हैं, कहाँ कहाँ बारीक से बारीक कीड़े घुसे हुए हैं, वो हमें उसका अंदाज़ा नहीं होता। ये सूरत हाल, तो नफ्स का वहाँ पर तज़किया करना होगा। फिर जब नफ्स का तज़किया हो जाएगा तो फिर काम आसान हो जाएगा। अब नफ्स पाक साफ़ हो गया, नफ्स से मुतमईना हो गया, अब सारे कामों में बरकत पैदा हो गई, इखलास आ गया। वरना बड़े से बड़े काम है इखलास नज़ारत, काम आदमी अपने मकासद के लिए कर रहा है, अल्लाह के लिए नहीं कर रहा है, अपने मकासद के लिए कर रहा है। मैं तो बार बार अर्ज़ करता हूँ कि बड़े बड़े इदारे हैं और बड़ी बड़ी जमातें हैं, बड़ी बड़ी तहरीकात हैं, ये सब क्या हैं? ये सब दीन की खिदमत के ज़राए हैं, उसके असबाब हैं, ये सब मकासद नहीं हैं। और यहाँ भी धोखा होता है आदमी को, हमें अपने इदारे के लिए काम करना है, हमें अपनी तहरीक के लिए काम करना। याद रखें ये अखलास के मुनाफी है, ये सारे इदारे और तहरीकात ये दीन नहीं है बल्कि दीन के ज़राए हैं। तो हमें इसका ख्याल रखना चाहिए कि हमारी नीयत क्या हो, अल्लाह की रज़ा असल चीज़ ये। एक मरतबा मौलाना अब्दुल बारी साहब नदवी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े फैलसूफ इस्लाम कहा गया उनको, वो नदवे में आए दर्जे में, तो लड़कों से पूछा बताओ तुम्हारा इरादा, तुम्हारा मकसद क्या है पढ़ने का, तुम्हारी तालीम का, ये दीनी तालीम हासिल करो मकसद क्या है? तो लड़कों ने बाज़ों ने कहा हज़रत दीन की खिदमत करना चाहते हैं। क्या तुम लोग बेवकूफ़ हो? ये मकसद है तुम्हारा, तुम्हारा मकसद क्या होना चाहिए तुम्हें पता ही नहीं? दीन की खिदमत तो ज़रिया है, असल क्या है? असल अल्लाह की रज़ा है। फरमाया असल अल्लाह की रज़ा है। दीन की खिदमत आदमी कर रहा है अपने नाम के लिए, अपनी इज्जत के लिए, वो दीन की खिदमत कर रहा है, वो हकीकत में अपनी इज्जत के लिए सारी मेहनत कर रहा है। अल्लाह की कोई कीमत नहीं उसकी। हर चीज़ में असल मसला क्या है? अल्लाह की रज़ा। इदारे क्यों हैं? अल्लाह की रज़ा के लिए। अब जब ये मिजाज बनेगा तो सारे झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, फिर आदमी अपने इदारे के चक्कर में नहीं पड़ेगा। कोई दूसरा काम कर रहा है अल्लाह के लिए कर रहा है और दीन की खिदमत कर रहा है, उससे भी खुश होगा वो। इसलिए एक बात कही जाती है कि इखलास की एक अलामत ये भी है कि आदमी दोनों दूसरे के कामों से खुश हो, दूसरे जो दीन का काम सही तरीके पर कर रहे हो, ये एक बात समझने की है, सही तरीके पर कर रहा हूँ कर रहे हों तो उससे वो खुश हो। ये खुशी इस बात की अलामत है कि मुखलिस है। और अगर वो खुशी उसको नहीं हो रही, सोच रहा है हमारे ज़रिए से हो, तो ये इखलास का है। आपके ज़रिए से क्यों? इसलिए आपको इज्जत मिले, आपको लोग दुनिया में बड़ा समझें, इसलिए आपके ज़रिए से हो। ये जाहिर है, अगर ये नीयत आ गई मामला ख़त्म हो गया। अल्लाह के इसकी कोई कीमत नहीं। अल्लाह के उसी माल की कीमत है जो खालिस हो, जो खालिस अल्लाह के लिए पेश किया जाए, इसमें मिलावट हो। अल्लाह ताला कहता है अन अग्ना शुरका यानी शिर्क, मैं तमाम शुरका में सबसे ज़्यादा गैरतमंद हूँ, और अगर कोई मेरे साथ शरीक करता है तरक तो हुआ शिरका, एक लात मारता हूँ उसको भी और उसके शिर्क को भी एक लात मारता हूँ। मुझे नहीं चाहिए उसकी नमाज, मुझे नहीं चाहिए उसकी इबादत, मुझे नहीं चाहिए उसका इल्म, अगर उसका मकसद सही नहीं है, अल्लाह की रज़ा नहीं है बल्कि और 10 मकासद है। और बड़ी इसमें नज़ाकत है। कल हदीस भी आई, आलिम है वो, पढ़ा रहा है, सब कर रहा है, क़यामत में क्या होगा अल्लाह में पूछेंगे, इल्म दिया था क्या किया? खूब पढ़ाया, खूब लिखाया, खूब ये किया। अल्लाह ताला कहेंगे हाँ मालूम है क्यों किया था, अल्लामा कहा जाए इसलिए किया था, बस हो गया, दुनिया में शेखुल इस्लाम कहा गया अल्लामा। बड़ी नज़ाकत इसमें। अब कोई अपने लिए अलकाब लिख रहा है तो गोया कि पहले ही से उसकी नीयत के अंदर फतूर है। अल्लाह के इसकी कोई कीमत नहीं, अल्लाह के इसकी कोई कीमत नहीं। ऐसे ही खर्च करने वाला और ऐसे ही शहीद, तीनों के बारे में बात आई, वो तो मिसाल है। कोई भी काम करने वाला हो अगर अल्लाह की रज़ा पेश नज़र नहीं है और मकसद सिर्फ अपना काम है, तो याद रखिए कि अल्लाह के उसकी कोई कीमत नहीं। असल मकसद अल्लाह की रज़ा, अल्लाह के दीन की खिदमत भी क्यों? अल्लाह की रज़ा के लिए। अल्लाह के दीन की खिदमत इसलिए नहीं कि हमारी इज्जत हो और हमें मकाम मिले। तो ये इसलिए जो नफ्स है, नफ्स अपना काम करता है और हमें उसकी उसका तज़किया कराना चाहिए, उसको पाक करने की कोशिश करनी चाहिए और अल्लाह से खूब दुआ भी करनी चाहिए, तो इंशाअल्लाह से काम बनता है। अंत वलीयुहा मौला, और फिर आपने बात फरमाई कि अल्लाह तू ही उसका वली भी है, उसका मौला भी है, यानी काम बनाने वाला भी है और उसका आका भी है, यानी उसका मालिक भी तू है और उसकी ज़रूरतों को पूरा करने वाला भी तू है, उसको तज़किया करने वाला ये भी तेरा ही काम है, तो उसका वली है। तो अब जब सब तेरे ही हाथ में है तो या अल्लाह हम तुझसे दुआ करते हैं, तू मेरे नफ्स का तज़किया फरमा। ये खूब दुआ भी करे आदमी और उसके साथ साथ कोशिश भी करे, लगा रहे, तो इंशाअल्लाह फिर वो महरूम नहीं रहेगा। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यन्फा। फिर इसी देखिए दुआ सिखाई, ए अल्लाह मैं ऐसे इल्म से पनाह चाहता हूँ जो फ़ायदा ना पहुँचाए। इल्म
ایسا ہو کہ اس سے فائدہ نہ ہو، اس سے پناہ مانگی گئی، اسے علم سے فائدہ نہ پہنچائے، اور اصل فائدہ تو آخرت کا فائدہ ہے، اور یقیناً دنیا کا فائدہ بھی اگر ہو رہا ہے لوگوں کو تو یہ بھی اللہ کی رضا کا ذریعہ ہے. آپ نے کوئی ایسی چیز ایجاد کر لی، علم آپ کو دنیا کا ایسا آیا کہ آپ نے کوئی اچھی چیز بنا دی جس سے خلق خدا کو فائدہ ہو رہا ہے. نیت آپ کی کیا ہے؟ نام کرانا نہیں اپنا، نیت یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو فائدہ ہو، تو یقیناً یہ بھی ایک طرح کی نافعیت رکھنے والی بات ہے، اور اس میں اجر ملے گا انشاءاللہ. لیکن اصل نافعیت وہ ہے جو آخرت میں نفع پہنچائے. تو ہمارا یہ علم جو ہم نے سیکھا، قرآن مجید کا علم سیکھا، حدیث کا علم سیکھا، فقہ کا علم سیکھا، جو اور علوم سیکھے، اب خدا نخواستہ یہ علوم ایسے ہوں جو ہم کو فائدہ نہ پہنچائیں اور اللہ کے بندوں کو بھی فائدہ نہ پہنچائیں، تو ظاہر ہے کہ اس ایسے علم کا فائدہ کیا، ایسے علم سے حاصل کیا. تو علم ایسا ہو جو فائدہ پہنچائے، سب سے بڑھ کر اس کی ذات کو فائدہ پہنچے، اور اس کی ذات کو جو فائدہ پہنچے گا پہلے مرحلے میں کیا ہے کہ اس علم پر وہ خود عمل کرنے والا، علم پہ عمل کرے گا تو فائدہ ہے، اور جب علم پہ خود عمل نہیں کر رہا ہے وہ گویا خود محروم ہے، وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہا. ایسے علم سے پناہ چاہی گئی، وہ من قلب لا یخشى، اور ایسے دل سے پناہ چاہی گئی جس کے اندر خشوع پیدا نہ ہو، جس کے اندر آدمی وہ کہتے ہیں نا دل شکستگی نہ پیدا ہو، بلکہ اکڑا رہے، تنا رہے، جیسے پتھر ہوتا ہے پتھر کی طرح ہو. تو ایسے دل سے تو پناہ مانگی جو پتھر کی سل بن جائے. دل تو اللہ کے وہ پسندیدہ ہے جو ٹوٹا ہوا دل ہو، جو شکستہ دل ہو. اور آپ دیکھیے جب دل شکستہ ہوتا ہے تو رونا آتا ہے، آدمی دل شکستہ اگر نہیں ہے کوشش بھی کرے تو بعض مرتبہ رونا نہیں آتا. دعاؤں میں بھی آدمی بعض ایسی چیزیں یاد کر لے جس سے دل شکستگی پیدا ہو جائے پھر رونا آنے لگتا ہے، اور جب تک وہ کیفیت نہیں ہوتی تو رونا نہیں آتا. تو اللہ کو وہی دل پسند ہی ہے جو شکستہ ہو، جس کے اندر خشوع کی کیفیت ہو، جھکنے کی کیفیت ہو. وہ من نفس لا تشبع، اور ایسے نفس سے پناہ چاہی گئی جو آسودہ نہ ہو. آدمی کو بس حل میں مزید کے نعرے لگاتا رہے، اس کے اندر آسودگی پیدا نہ ہو، تو ایسا نفس آدمی کا اگر ہے تو یہ مصیبت بھی ہے، اور اس سے پناہ مانگی گئی کہ وہ کھانا کھا رہا ہے تو کھاتا چلا جا رہا ہے، اور دنیا کے چکروں میں پڑا تو آگے ہی بڑھتا چلا جا رہا ہے، کہ اس کا نفس کبھی آسودہ نہیں ہوتا، تو اس سے بھی پناہ مانگی گئی. ومن دعوت اللہ یستجاب لہا، اور اس دعوت سے بھی پناہ مانگی گئی جو قبول نہ ہو، ایسی دعا کہ جو قبول نہ کی جائے. تو قبولیت کی شکلیں تو بیان کی گئیں، یا تو وہی چیز مل جاتی ہے، یا اور کوئی چیز اللہ دیتے ہیں، یا مصیبت دفع کر دیتے ہیں، یا وہاں اس کا اللہ تعالیٰ بدلہ دیتے ہیں. یہ سب قبولیت کی شکلیں ہیں. اگر یہ سب نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو، واقعی ایسی دعا ہے جو آدمی کے کام کی نہیں. اور بعضوں نے یہ بھی اس کا ترجمہ کیا ہے کہ کوئی کسی کو بلا رہا ہے، دعوت دے رہا ہے، اور پھر اس کی بات نہ سنی جائے تو اس دعوت سے بھی پناہ مانگی گی، یعنی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس اعتبار سے کہ اس کی بات نہیں سنی جا رہی، وہ بلانا چاہتا ہے تو کوئی آ نہیں رہا. لیکن بظاہر پہلی والی بات زیادہ سمجھ میں آتی ہے. عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال یقول اللہم لک اسلمت وبک آمنت وعلیک توکلت وإلیک انبت وبک خاصمت وإلیک حاکمت فاغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں میں یہ کلمات فرماتے تھے، اللہم لک اسلمت، اے اللہ میں تیرے ہی لیے اسلام لایا، اور تجھی پر میں نے ایمان قبول کیا، تجھی پر بھروسہ کیا، اور تیری ہی طرف میں جھک گیا، اور میں نے انابت اختیار کی، اور تیرے ذریعے سے ہی میں نے لوگوں سے گویا کہ گفتگو کی اور محاجہ کیا اور ان کو صحیح باتیں ان تک پہنچائیں. وَإِلَيْكَ حَاكَمْتُ، تو تجھی کو میں فیصلہ کرنے والا بناتا ہوں، تو یا اللہ تو معاف کر دے میرے لیے سارے گناہوں کو جو میں نے پہلے کیے، جو میں نے بعد میں کیے، جو میں نے چھپا کے کیے، جو میں نے کھل کر کیے. اے اللہ تو ہی آگے بڑھانے والا ہے اور تو ہی پیچھے کرنے والا ہے، اور تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. ولا حول ولا قوت الا باللہ، اور کوئی تدبیر نہیں، کوئی طاقت نہیں، اللہ ہی کے پاس سب کچھ ہے، وہ چاہتا ہے سب ہو جاتا ہے، اور اس کا اگر فیصلہ نہ ہو تو کوئی کام بھی آسان نہیں. یہ سارے کلمات وہ ہیں توحید کے ہیں، اللہ کے بھروسے کے ہیں، اللہ کے سامنے چیزوں کو ڈال دینے کے ہیں، جس کو تفویض کہتے ہیں کہ ہم کیا ہیں اور ہم کیا کر سکتے ہیں، اللہ ہی کے اختیار میں سب کچھ ہے، ہم سب کچھ اللہ کے حوالے کرتے ہیں اور اللہ ہی سے مانگتے ہیں. تو یہ اگر مزاج ہوگا، اللہ پہ بھروسے کے ساتھ آدمی اللہ سے مانگے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کو محروم نہیں کرتا. جب بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ تو ہی دے سکتا ہے اور تمہیں کسی سے مانگ نہیں سکتا،
تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی محبت کرتا ہے بندوں سے کہ وہ دیکھتا ہے کہ بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے اور مجھ پر بھروسہ کرتا ہے، مجھ پر یقین کرتا ہے اور میرے لیے جھک گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ایسے اپنے بندے کو محروم نہیں کرواتا. وآخر دعوانا الحمد للہ.